कारण जहां जंगल होंगे वहां नदियों में सदैव जल की मात्रा बनी रहेगी, लेकिन जहां जंगल काट दिए गए, समाप्त कर दिए गए, वहां यह संकट जरूर होगा। पेयजल का संकट आ रहा है, शुद्ध पेयजल नहीं मिल रहा है, पूरी दुनिया इसके लिए तबाह है। एक तरफ जल का संकट, दूसरी तरफ सूखा, अनावृष्टि, अतिवृष्टि,